केमिस्ट्री लैब को देखेंगे। केमिस्ट्री लैब में जो बेसिक इक्विपमेंट होते हैं, एपरेटस, उसको समझेंगे। साथ ही आपको दो एक्टिविटी मैं करके दिखाऊंगा, जिसमें से एक एक्टिविटी हाइड्रोजन गैस हम लोग बनाएंगे, साथ में एक मैजिक आपको मैं दिखाऊंगा। हम जानते हैं कि उसके पीछे साइंस ही होगी। साथ में लास्ट में मैं आपको बता दूंगा कि वो मैजिक कैसे हुआ। आप देखिएगा, मुझे यकीन है आप उसको एंजॉय करेंगे, आपको बहुत मजा आने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। इस समय जो आपके सामने है ये इलेक्ट्रॉनिक वेइंग मशीन है। इसके ऊपर जो रखा हुआ है वॉच ग्लास है। अगर हमें कोई भी सॉल्ट वे करना होता है तो हम वॉच ग्लास में ही करते हैं। अगर मैं सॉल्ट का वेट बताऊं आपको तो आप देख सकते हैं 0.68 ग्राम इसका वे है। अभी जो मॉडर्न समय हम इसी का यूज करते हैं। पहले हम केमिकल बैलेंस का यूज करते थे किसी भी सॉल्ट को वे करने के लिए। ये आप देख सकते हैं बीकर है जो कि 125 ml का है। इसके साथ 200 ml का बीकर भी है। 200 ml इसकी कैपेसिटी है। आपको बताना चाहूंगा बीकर का जो यूज किया जाता है किसी भी सॉल्यूशन को कैरी करने के लिए हम इसका यूज करते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं ग्रेजुएटेड मेजरिंग सिलेंडर जो कि 20 ml का है। इसके बाद ये ग्लास का मेजरिंग सिलेंडर है, ये 100 ml का है। ये फनल का काम क्या होता है आपको बताना चाहूंगा। कोई भी ऐसा कंटेनर जिसका नैरो माउथ होता है, जैसे कि ये ग्रेजुएटेड मेजरिंग सिलेंडर है। अगर मैं इसमें मुझे कोई सॉल्यूशन पोर करना है तो विद द हेल्प ऑफ फनल मैं इसका यूज कर सकता हूं। इसके बाद जो ये एपरेटस है हमारे पास, इसकी खासियत ये है दोस्तों, ये जो है ये टाइट्रेशन में यूज होता है। इसमें स्टैंडर्ड सॉल्यूशन हम बनाते हैं। ये वॉच ग्लास है और ये पेट्री डिश है। अगर वॉच ग्लास की मैं बात करूं, आपको याद होगा हमने कुछ देर पहले हमने वेइंग मशीन में इससे वे किया था। ये कलर सॉल्ट है हमारे पास और ये व्हाइट सॉल्ट है। ये स्पैचुला होती है। स्पैचुला का काम सिर्फ इतना होता है, अगर मुझे मान लिया सॉल्ट एनालिसिस करना है, टेस्ट करना है सॉल्ट का, तो टेस्ट ट्यूब में मैं इसकी हेल्प से उसको कैरी कर सकता हूं। ये चाइना डिश है। चाइना डिश के अंदर आप देख सकते हैं सॉल्ट है, ये वायर गॉज, ये ट्राइपॉड स्टैंड, और यहाँ पे मैंने सेटअप किया है स्प्रिट लैम्प को रखने के लिए। स्प्रिट लैम्प हम पहले यूज करते थे लैब में। इस समय जो यूज किया जाता है लैब में किसी भी हीटिंग पर्पस के लिए, तो हम बंसन बर्नर का यूज करते हैं। मान लिया ये बहुत गर्म हो चुका है, मुझे ये पकड़ना है, तो हम टोंग का यूज करेंगे। टोंग का यूज बेसिकली चाइना डिश को या कोई भी जो गर्म कंटेनर है उसको पकड़ने के लिए हम इसका यूज करते हैं, लाइक दिस। ये कॉनिकल फ्लास्क है। जब हम टाइट्रेशन करते हैं तो सॉल्यूशन को मिक्स करने के लिए हम इसका यूज करते हैं। साथ ही देख सकते हैं फिल्ट्रेशन के लिए भी मैं इसका यूज कर रहा हूं। फिल्ट्रेशन के लिए मेरे पास फनल है। फनल के साथ मैंने ये फिल्टर पेपर लिया है और यहां पर मेरा एक सॉल्यूशन बिल्कुल रेडी है। ग्लास रॉड की हेल्प से मैं इसको स्टिर कर सकता हूं, उसको मिक्स कर सकता हूं। मिक्स करने के बाद अगर मैं इसको फिल्टर पेपर पर धीरे धीरे गिराऊं तो आप देख सकते हैं यहां से फिल्टर होता रहेगा, देख सकते हैं। ये कुछ एसिड बॉटल्स रखी हुई हैं, जैसे कि देखिए फेरिक क्लोराइड है, पोटेशियम क्रोमेट है, अमोनियम कार्बोनेट है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड है। जब सॉल्ट एनालिसिस किया जाता है 12th में तो सब इनका यूज किया जाता है। ये टेस्ट ट्यूब है। टेस्ट ट्यूब का बेसिकली काम होता है स्मॉल अमाउंट में अगर हमें सॉल्यूशन बनाना है या सॉल्ट मिक्स करना है तो हम इसका यूज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं किस तरीके से मेरे पास टेस्ट ट्यूब है। मान लिया मुझे इन दोनों को मिक्स करना है तो मैं टेस्ट ट्यूब का यूज करूंगा। ये देखिए, ये मेरे पास अलग अलग सॉल्यूशन है। ये देखिए, ये टेस्ट ट्यूब में ही पॉसिबल है। इसके बाद ये टेस्ट ट्यूब होल्डर और ये टेस्ट ट्यूब। मान लिया मुझे कोई सब्सटेंस को हीट करना है तो विद द हेल्प ऑफ दिस मैं इसको हीट कर सकता हूं। हाइड्रोजन गैस बनाने के लिए सबसे पहले हमें जिंक ग्रैन्यूल्स चाहिए। आपको दिखा देता हूं ये किस तरीके से दिखते हैं। क्योंकि जो हाइड्रोजन गैस है, जब मेटल रिएक्ट करेगा एसिड से तो ही हाइड्रोजन गैस बनेगी। ये मेटल्स हैं, तो जिंक ग्रैन्यूल्स में ले लेता हूं।
साथ में एसिड, एसिड या तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो या फिर सल्फ्यूरिक एसिड हो, दोनों में से किसी के भी साथ मेटल रिएक्ट करेगा और हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करेगा। पर मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ आप इसे घर में कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि इसको करने के लिए बहुत सारी एहतियात, प्रिकॉशन हम बरतते हैं, उसके बाद ही हम इसको करते हैं। देखिए, मैंने टेस्ट ट्यूब में एसिड और टेस्ट ट्यूब होल्डर ले लिया है। मैं इसमें जो हाइड्रोजन गैस बनाऊंगा जिंक ग्रैन्युअल से नहीं बल्कि एल्यूमिनियम फॉइल से बनाऊंगा। रीज़न उसके पीछे इतना है, अगर आपको पॉपिंग साउंड देखना है तो एल्यूमिनियम फॉइल से ही मैं करूंगा, क्योंकि जो जिंक ग्रैन्युअल से अगर रिएक्टिविटी सीरीज हम देखें तो जिंक ग्रैन्युअल से जो एल्यूमिनियम होता है वो हाईली रिएक्टिव होता है। तो जिंक ग्रैन्युअल्स की जगह मैं इस समय एल्यूमिनियम फॉइल ले रहा हूं। ग्लास रॉड से देखिए मैं उसे मिक्स कर दूंगा। दोनों के बीच में रिएक्शन स्टार्ट हो चुकी है, आप देख सकते हैं बबल्स वगैरह आपको प्रोड्यूस होते हुए दिखेंगे। बहुत ही स्मॉल अमाउंट में मैं हाइड्रोजन गैस बना रहा हूँ, क्योंकि जो हाइड्रोजन गैस है वो हाईली इन्फ्लेमेबल गैस होती है, तो किसी तरीके का नुकसान ना हो, इसलिए बहुत स्मॉल अमाउंट में मैं हाइड्रोजन गैस आपको बना के दिखाऊंगा। साथ में पॉपिंग साउंड, क्योंकि जिंक ग्रैन्युअल्स अगर मैं लेता तो वो आपको हाइड्रोजन गैस तो आपको दिखती बट आपको पॉपिंग साउंड नहीं सुनाई देता, तो इसमें आप क्लियरली पॉपिंग साउंड सुन सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए, आप देख सकते हैं हाइड्रोजन गैस है, इसीलिए इसके अंदर ये देखिए आप क्लियरली देख सकते हो किस तरीके से इसमें आग जल रही है, क्योंकि हाइड्रोजन गैस हाईली इन्फ्लेमेबल गैस होती है। ये देखिए, ये देख सकते हैं, ये सिर्फ हाइड्रोजन गैस ही करती है। ये देखिए किस तरीके से आग जल रही है। तो हाइड्रोजन गैस आप हमारी वीडियो के माध्यम से देख पा रहे हैं, तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको कैसी लगी। अब हम मैजिक करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं, तो आइए देखते हैं करना क्या है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो मैजिक है इसके पीछे साइंस ही है, लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि हमने क्या किया था। फिलहाल आप मैजिक को एंजॉय कीजिए। मेरे पास यहाँ पे 4 टेस्ट ट्यूब है, आप देख सकते हैं, चारों में पानी जैसा कुछ है। ये देखिए, इसमें पानी जैसा कुछ है, तो मैं इसको बिल्कुल कलरफुल कर देता हूं। कलर क्या है? वही प्राइमरी कलर है जो कि आप स्कूल में अपने हाउस ड्रेस में आपने देखे ही हैं, येलो, ग्रीन, रेड और ब्लू। तो एक एक करके मैजिक इसमें यह है कि केवल एक ही सॉल्यूशन से, सिर्फ ये सॉल्यूशन में इन चारों टेस्ट ट्यूब में मिलाऊंगा और देखिए चारों का रंग जैसे मैं चाहता हूं वैसे इसका हो जाएगा। आपको दिखा देता हूं, पहले चारों में पानी ही है। अगर यकीन नहीं आता तो मैं एक बार फिर से आपके सामने देखिए पानी डाल रहा हूं। ये देखिए, ये चारों में मैंने पानी मिक्स कर दिया है। अगर इसमें केमिकल भी होगा तो उस हिसाब से रंग नहीं देगा जिस हिसाब से मैं चाह रहा हूं। इसको मैं यहां पे रख देता हूं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो मैं कलर बनाऊंगा वो रेड कलर बनाऊंगा। देखिए यहाँ पे रेड कलर की बॉटल है, इससे मैं इसको टच कर दूंगा तो अब इसमें भी रेड कलर आ चुका है। सिर्फ मुझे उसमें ये मिलाने की जरूरत है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, इसको अच्छे से मिक्स कर देता हूं। ये देखिए रेड कलर हो चुका है। इसके बाद जैसे रंग की मैंने शर्ट पहनी है, अगर मैं इसे ऐसे टच कर दूं तो इसी सॉल्यूशन से देखेंगे इसका कलर ब्लू हो जाएगा। ये देखिए थोड़ा पर्पल हो चुका है,
पर ब्लू का ही शेड है। जैसा मैं चाह रहा था बिल्कुल वैसा ही हुआ। देखिए ब्लू हो चुका है। जो तीसरा है, मैंने बोला था ना हाउस के 4 कलर होते हैं। रेड हम बना चुके हैं, ब्लू हम बना चुके हैं। अब कौन सा बचा है? ग्रीन और येलो। तो देखिए इसको मैं ये ग्रीन बना देता हूं। एक ही ड्रॉप बहुत है, एक ही ड्रॉप से वो देखिए किस तरीके से कलरफुल हो जाएगा। अब हमारा बचता है येलो कलर। येलो कलर बनाएंगे हम। देखिए ये सॉल्यूशन में उसमें मिक्स करूंगा। बस मुझे एक ड्रॉप डालने के बाद इसको थोड़ा सा शेक करना है। ये देखिए हो चुका है येलो। आप देख सकते हैं किस तरीके से हमने चारों कलर बनाए, आपके सामने हैं। रेड, ग्रीन, ब्लू एंड येलो। कैसा लगा आपको मैजिक? लास्ट में मैं बताऊंगा इसके पीछे क्या साइंस थी। आपको देखा ना, अच्छा लगा मैजिक? करता हूं जो भी 2 एक्सपेरिमेंट हमने किए आपको पसंद आए होंगे। सबसे पहले कलर कॉम्बिनेशन की बात करता हूं, उसके पीछे साइंस क्या है। देखिए क्लास 10th में सेकंड चैप्टर है केमिस्ट्री का, एसिड, बेस और सॉल्ट। उसमें इंडिकेटर के बारे में बताया गया है। तो वहीं से मैंने यूनिवर्सल इंडिकेटर लिया है और यूनिवर्सल इंडिकेटर की हेल्प से मैंने जो सॉल्यूशन बनाए थे, एक में डाइल्यूट एसिड था, एक में डाइल्यूट बेस था, एक में वाटर था और एक केमिकल की वजह से मैंने एक सॉल्यूशन बनाया था जिसने येलो कलर दिया था। ये 4 कलर विद द हेल्प ऑफ यूनिवर्सल इंडिकेटर के कारण ही हुए हैं। साथ में आपको बताना चाहूंगा प्यारे बच्चों, जो हाइड्रोजन गैस का एक्सपेरिमेंट हमने किया है, प्लीज आप उसे घर में करने की कोशिश ना करें। वो कहीं ना कहीं आपके लिए हार्मफुल हो सकता है। लैब में बहुत प्रिकॉशन करने के बाद हमने वो एक्सपेरिमेंट किया है और हमने बहुत बार हाइड्रोजन गैस बनाई है, इसलिए हमें पता है कितनी अमाउंट में हमें हाइड्रोजन गैस बनानी है। तो प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है और अगर आपको साइंस अच्छी लगती है तो प्लीज इसे लाइक और शेयर कीजिएगा। और साथ में जो बेसिक एपरेटस हमने इस वीडियो के माध्यम से आपको सिखाए हैं या बताए हैं, प्लीज आप उसे याद रखिएगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद।